अच्छा नमस्कार, मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ। LG का एक नॉर्मल वाला पीसी है, एक 21 वाला, ठीक है। इसमें फॉल्ट है कि साउंड, ठीक है, और वर्टिकल का थोड़ा सा बार है। दिखाओ डिस्प्ले में। तो साउंड का प्रॉब्लम है। करना क्या है, पहले आपको सबसे पहले चेक करना है कि साउंड का वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे आ रहा है कि नहीं वोल्टेज, ठीक है। सबसे पहले वोल्टेज देखना है, यहाँ पे देखना है, ठीक है। दिखा रहा है वोल्टेज 17-18 ऐसा दिखा रहा है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे जो मेन कैपेसिटर है ना, उस पे देखना है। जिस किसी को भी मालूम नहीं है कि ये वोल्टेज कैसा दिखता है, कौन सा है, ठीक है, वो कैपेसिटर को ध्यान दे। साउंड ऐसी के तरफ एक कैपेसिटर होता है, ठीक है। वो देखिए वोल्टेज बिल्कुल है, ठीक है, वोल्टेज दिखा रहा है। उसके बाद क्या करना है, जिस भी सेट में साउंड सिस्टम और वीडियो सिस्टम आईसी है, जैसा कि इस सेट में है साउंड सिस्टम आईसी, ठीक है, इसको वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये देखना है। इसमें सभी वोल्टेज रहता है, डेटा के रूप में भी रहता है, सिग्नल के थ्रू, और प्रोसेसर के किसी भी आईसी हो उसको ऑन करने के लिए वोल्टेज चाहिए, ठीक है। 5 वोल्ट या 3.3 वोल्ट जो भी हो चाहिए। तो अब उसको पहले देखना है कि इसमें वोल्टेज है क्या नहीं, ठीक है, उसको देखना है। ये 8 वोल्ट वाला आईसी है, ठीक है, 8 वोल्ट में ये आईसी ऑन होता है, तो उसको देखना है पहले। तो 7 दिखा रहा है, 8 दिखा रहा है, 8 ही वोल्टेज है, ठीक है। मीटर को 500 में रखा है ना, इसलिए ऐसा दिखा रहा है। 8 वोल्टेज में ये ऑन होता है, ठीक है, यानी इसका 8 वोल्टेज है, पावर सप्लाई वाला वोल्टेज है आईसी का, ठीक है। और एक चीज़, ठीक है, ये जो म्यूट का ट्रांजिस्टर है, इसको आप कैसे मालूम करेंगे। आप देखिए यहाँ पे आईसी पे एक म्यूट लिखा हुआ है, ठीक है, क्लॉक आयर क्लॉक म्यूट। ये जो म्यूट है ना, आपको देखना क्या है, सर्किट फॉलो करना है। सर्किट फॉलो कैसे करते हैं, ठीक है, अब मैं सेट को ऑन कर देता हूँ। ऐसे फॉलो करता है, जो ड्राइंग है ना, इसे देखते देखते चले आना, ऐसे, ठीक है। ये जंपर है, ऐसे चले आना, ठीक है। आ जाओ, आते रहो, बस इधर आया, और जंपर के थ्रू इधर आया, और ये म्यूट के ट्रांजिस्टर पे गया, ठीक है। आप दिखाऊंगा कि म्यूट के ट्रांजिस्टर में कितना वोल्टेज रहता है। सेट ऑन होने दो। इधर देखो मुझे, अब चालू हो गया, ठीक है। इधर ला के आओ। ओ, इसका ट्यूब नहीं है, इसलिए पिक्चर अच्छा नहीं है, ठीक है। ये बोर्ड खाली रिपेयर हो रहा है, दूसरे ट्यूब का है। इसमें 5 वोल्ट रहेगा, ठीक है। ये म्यूट की ट्रांजिस्टर में 5 वोल्ट रहेगा, ठीक है, तभी ये म्यूट ऑन ऑफ होगा। जब भी आप रिमोट प्रेस करेंगे ये ग्राउंड हो जाएगा और ये ऑफ हो जाएगा साउंड, ठीक है। ऐसे ही काम करता है। मान लीजिए कि इसकी साउंड आईसी ठीक है, तो आपको क्या करना है, खाली एक उंगली को लेना है और ग्राउंड के तरफ, यानी पैर दिखाओ, पैर नीचे रखना है और इधर दिखाओ, और ऐसे करना है। ये दिख रहा है, यानी ऑडियो आईसी ठीक है। इस म्यूट सेक्शन में ही प्रॉब्लम है, ठीक है। या जल्दी जल्दी काम करना है, और कैसे, मान लो कि ये तो एवी में चल रहा है ना, तो क्या है, एवी में चल रहा है म्यूट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे म्यूट ना हो, वॉल्यूम कंट्रोल ना हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका तो जो सेट टॉप बॉक्स है उससे कंट्रोल हो जाएगा ना, सेट टॉप बॉक्स से साउंड कम ज़्यादा हो जाएगा। तो आपको जल्दी काम करना है और कम पैसा में करना है, ठीक है, तो ऐसे करो, बिल्कुल कोई हिचक बोध नहीं है, ठीक है। जल्द से जल्द रिपेयर हो जाएगा फटाक से। ये शॉर्टकट तरीका दिखा रहा हूँ, ठीक है।
इसको उठा के फेंक दो। अगर इसको ठीक करना है तो ये आजू बाजू में 2-3-4 पीएफ लगा रहता है, ठीक है। ये जो पीएफ है ना, इसकी प्रॉब्लम होने से ये काम नहीं करता है, इसको चेंज करना पड़ेगा। इतने झमेला में हमको नहीं जाना है, ठीक है। हम खाली साउंड रिपेयर करके छोड़ देंगे। आप एक वायर ले लो, वायर लेके यहाँ पे डाल दो, ठीक है। ऑडियो तो यहाँ पे होगा, यहाँ पे दे दो और इसको यहाँ पे दे दो, बस साउंड हो जाएगा, कोई बात नहीं। अब सॉरी, मैं गलत जगह पे डाल दिया हुआ है, वो यहाँ पे होगा। पहले साउंड आ गया, देख लीजिए, ठीक है। अभी ये था कि शॉर्टकट तरीका, आपको जल्द से जल्द कम समय में कम पैसा में काम करना है तो ये ट्रिक यूज़ कीजिए, ठीक है। एवी में चलेगा तो क्या है, सेट टॉप बॉक्स पे कंट्रोल होगा, वॉल्यूम कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जो चाइना बोर्ड होगा उसमें साउंड आईसी की तरफ एक 18-15 रहता है, ठीक है। 18 और 15 ट्रांजिस्टर, 18-15 जो कहता है उसको, ठीक है। और जो और किसी मान लीजिए कि एलजी में हो, ठीक है, तो 53-43 रहता है, 4-5-4-4-3 ये वाला ट्रांजिस्टर होता है, ठीक है। ऐसे होता है, एक कोई प्रॉब्लम नहीं है, छोटी सी परेशानी है, ठीक है। सेट को ज़्यादा साल हो जाने से, यानी पीसीबी का उम्र ज़्यादा हो जाने से ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। पीएफ खराब हो जाता है, इसलिए समस्या होता है, ठीक है। यही प्रॉब्लम था, अब तो ठीक करके दिखा दिया मैंने, चाहे तो आप लोग भी कर सकते हो, ठीक है। साउंड बढ़िया का क्वालिटी से आया है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बहुत अच्छा क्वालिटी से साउंड आया है, ठीक है। और ऐसे ही मैं वीडियो डालते ही रहूँगा, नया चैनल है ना, काम ज़्यादा रहता है इसलिए वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिलता है, मौका नहीं मिलता है, ठीक है। वीडियो ज़रूर बनाऊँगा, आप लोग जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़ाइए, ताकि नए नए वीडियो आपको डालते रहूँगा मैं, ठीक है। और बेल आइकॉन को दबा देने का, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले मेरे सब्सक्राइबर के पास पहुँचेगा, ठीक है। चलता हूँ, गुड बाय, फिर अगले वीडियो में आपके साथ मिलूँगा।